अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप देख रहे हैं इन्फॉर्मेशन माई यूट्यूब चैनल। तो आज हम हाजिर हैं आपके लिए कोई नई वीडियो के साथ। तो अभी हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं इस वॉशिंग मशीन के बारे में। हमारे साथ ही रहिएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं कि वॉशिंग मशीन हमारी स्टार्ट हो चुकी है, 700 RPM पे चल रही है और इसमें आवाज़ किस तरीके की आ रही है तो अभी हम आपको बताते हैं कि आवाज़ किस वजह से आ रही है। और जैसा कि आपने देखा कि हमने आपको दिखाया इसका फॉल्ट, इसका जो ये स्प्रिंग बास्केट होता है ना, ये वाला, इसके स्क्रू की जगह ख़राब हो चुकी थी तो हमने इसके स्क्रू पे टेप चढ़ा के वो इसमें टाइट कर दिया है और अब ये मज़बूत है। हम इसमें ज़रा सी भी लचक नहीं है। तो अभी हम इसको आपको स्टार्ट करते हैं तो दिखाते हैं कि अब इसकी सूरत-ए-हाल पहले से कितनी बेहतर हो गई है। जैसे कि आप देख रहे हैं मशीन हमारी स्टार्ट हो चुकी है तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं हमारी वॉशिंग मशीन स्टार्ट हो चुकी है। अब हम देखते हैं कि ये साउंड कर रही है, आवाज़ दे रही है नहीं दे रही। जैसे कि आप देख रहे हैं वॉशिंग मशीन हमारी फुल स्पीड में चल पड़ी है 700 RPM पे और अल्हम्दुलिल्लाह से अब ये बिल्कुल ओके हो चुकी है, कोई आवाज़ नहीं है इसके अंदर। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट करना ना भूलिएगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।